Morning, all of you. Today we will learn about Android. Our today's expert is Mr. Harpal Wakela. Harpal Singh Wakela is working at P5 Infosoft as an Android app development. He has a list of achievements. First of all, he has developed the Veer Campus Android app for his own college from where he is graduated. Along with the technical knowledge, he is a certified motivational trainer also. He has also do his certification in NLP practitioner. Moreover, he is conducted 2 workshops on campus to corporate for college students. He has conducted the technical workshops also on the upcoming topics such as Android, robotics, IoT, and AI. Moreover, he is working as a technical officer, especially on the Android training, because he has done his specialization on Android at Creative Computer and Developers. He is a Robocon team member during the journey of his 4-year college academics. He has done 3 years experience of PCB designing at Eagle PCB Design Software. Also, Mr. Harpal Singh Wakela is a founder of the Educators Club, on which he trained the students for developing through various technologies. So, sir, you may start now. Sir. Hello, ma'am. Am I audible? Yes, sir. ओके पीपीटी दिख रही है यस सर ओके ओके सो गुड मॉर्निंग एवरीवन एंड थैंक यू फॉर अमेजिंग इंट्रोडक्शन एंड लेट्स बिगिन आवर टॉपिक व्हिच इज एंड्रॉइड ऐप डेवलपमेंट सो एंडी रूबिन इज अ फाउंडर ऑफ एंड्रॉइड इन 2003 एंड्रॉइड एस्टैब्लिश And in 2005, Google bought Android by $15 million. And after that, in 2017, testing and development is started. Now, let us understand the Android Studio. Now, Android Studio is an IDE. IDE matlab ki integrated development environment or a tool in our layman language. For developing application exclusively for the Android platform. Okay. And approximately 80% of Android device user today use this platform called Android Studio globally. And which is, however, it helps them to address a higher range of audiences and gain immense popularity. And it is also useful to create a UI, which is called user interface and emulators. So let us see some mobile app industry statistics. According to the data of third quarter of 2020, 2.87 million apps were available on the Google Play Store and 1.96 million on the App Store. The price of 62% of paid mobile apps ranges from $0.99 to $2.99. So 62% application SEA, jiske range $0.99 to $2.99. dollars hai theek hai now third point is every inhabitant of our planet uses mobile app for on average 3.7 hours a day now as of today at this point in time 95% of application of android and 90% of application of ios are free which is of zero cost now another point A number of smartphone user in the world currently is approximately 3.5 million billion people. So you can see the graph over here. Now, let's move on to the next point. So here are some reason for what? 79% of smartphone user uninstall the new app on the first validity. It was installed. Now only 12 to 50% of those applications are downloaded again.
So here are some reason, and I'm going to tell you a top 5 reason from here. So reason ऐसे कुछ होते हैं कि like not require anymore, application के कुछ require अब नहीं है, ठीक है. Now second reason ये है कि like वो useful नहीं है, वो चीज़ काम नहीं आ रही है, ठीक है. Now third reason ये है कि consumes more space, हमारे mobile की जो internal space, memory card, जो भी internal storage होता है वो ज़्यादा consume करता है. Now addiction भी हो जाता है, वो भी एक reason है. And बोरिंग है, साइन अप इश्यूज है, एंड पुश नोटिफिकेशन फ्रीक्वेंटली आती रहती है. तो ये सारे रीजन है जिसकी वजह से मोबाइल एप्लीकेशन ये लोग अनइंस्टॉल करते हैं, ठीक है. नाउ लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट पॉइंट. नाउ इन द पास्ट 6 मंथ 79% ऑफ स्मार्टफोन यूजर हैव मेड परचेस ऑन द इंटरनेट यूजिंग दैट मोबाइल डिवाइसेस, ऑब्वियसली बाय यूपीआई एंड एप्लीकेशंस लाइक फोन पे, गूगल पे एंड अमेजोन पे etc. Now another point, until 2018 the top 4 apps were Facebook services, which are they? The number 1 is WhatsApp, number 2 Messenger, Facebook and Instagram. In 2019 TikTok ranked second. You can see the graph over here. The WhatsApp is at the first position, in the second position TikTok is there, and Messenger, Facebook, Instagram, etc. Now, the expected mobile app statistic revenue that will be noted by the end of 2020 is around $582 billion. Now, you can calculate. 1 billion is equal to 100 crore. That is 48 more than the past few years. Now, as per the report by Business Insider, the India is leading the way of app download growth and followed by the US and Brazil. So this is the point. Now top 10 most downloadable app of 2020 so far is TikTok, Zoom, WhatsApp, Facebook, Messenger, Instagram, Google Meet, जिसपे हम अभी ये वेबिनार कर रहे हैं, एंड गूगल क्लासरूम, यूट्यूब एंड माइक्रोसॉफ्ट टीम. सो दिस इज द फर्स्ट एवर एंड्रॉयड मोबाइल, फर्स्ट एंड्रॉयड मोबाइल विच इज लॉन्च इन 23rd सितंबर इन 2008, एंड दिस इज कॉल्ड टी मोबाइल, और एज वेल एज वी कैन कॉल इज एसटीसी ड्रीम. Now let us understand कि Android IDEs क्या होते हैं. IDEs मतलब कि integrated development environments. So हम कौन कौन से platform पे Android application develop कर सकते हैं. So here are some example, Droid script है, CPP Droid है, AWD है, then Python Suite है, Visual Studio भी है जिसमें हम application develop कर सकते हैं, Unreal Engine mostly for gaming games and likewise, and another is PhoneGap. Now Java के जो ID है, मतलब जिसमें Java coding हम करते हैं, तो वो ये है कि like Eclipse पे हम करते हैं जिसमें application develop होती है, वो एकदम old था, ठीक है. Now अभी उसके बाद Intel IJ आया, and then NetBeans आया. Now उसके बाद अभी latest के अंदर हम जो currently use करते हैं, 80% of majority people, वो है Android Studio. तो this is also one of the Java IDE. Now you might be wondering कि now what is the future of Android? So let us understand. So first of all, Java, जो अभी Java पे ये platform work कर रहा है. Now second thing is Kotlin. Now Kotlin is a statically typed modern programming language which runs on a JVM called Java Virtual Machine, and by compiling the Kotlin code we can compile it into a bytecode which is executable code. Now a Flutter. Now this is the latest technology, this is the recent latest technology. Flutter is a free plus open source UI, means user interface software development kit, introduced by Google. It is used to build application for Android as well as iOS and Windows and the web. So हम यहाँ पे
एंड्रॉइड एज वेल एज iOS और विंडोज सभी तरह की एप्लीकेशन एक ही बार कोड करने से एज अ आउटपुट यहाँ से हम डिराइव कर सकते हैं. सो दिस इज द फ्लटर. नाउ लेट अस अंडरस्टैंड कि पहले एंड्रॉइड स्टूडियो के अंदर जावा लैंग्वेज वर्क कर रही थी, ठीक है, उसके बाद कोटलिन आया एंड देन उसके बाद अभी फ्लटर ट्रेंडिंग पे है. सो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द जावा एंड कोटलिन? सो यू कैन सी वन स्मॉल एग्जाम्पल ओवर हियर दैट इन जावा दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ पोजो क्लास. पोजो मीन्स वी कैन से इट एज अ मॉडल क्लास ऑल्सो. एंड नाउ यू कैन सी द नंबर ऑफ लाइन्स इन द जावा कोड एंड यू कैन सी द नंबर ऑफ लाइन्स इन द कोटलिन कोड. सो दिस इज ऑनली अ वन लाइन एंड हियर यू कैन सी टू मैनी लाइन्स इन द जावा कोड. सो दिस इज द मेन डिफरेंस. इट रिड्यूसिस अ कोड बेस इन द कोटलिन कंपेयर टू अवर जावा नॉर्मल कोड एंड यू कैन सी ऑल so it also allows our null pointer exception. And Kotlin, since Android often uses null to represent the absence of value, Kotlin solves this problem by directly accessing and placing the null value directly in the system, or we can say in the coding. Now another advantage of the coding library then compared to Java. Now there is an excellent collection of APIs. APIs means application programming interface. वो हम आगे next slide में देखेंगे. But उससे पहले the language has many extension function that developer often require. तो developer को जितने भी coding और APIs की जरूरत होती है वो Kotlin में ज़्यादा available है compared to our Java language. Now अब हम ये देखेंगे कि like to develop an Android app application What are the basic requirement? ठीक है, तो Android Studio सबसे पहले हमें IDE चाहिए होगा कोई भी एक. तो Android Studio के अंदर हम ये एग्जाम्पल लेंगे. तो Android Studio के अंदर तीन मेन ऐसी फाइल है जो रिक्वायर्ड है. सबसे पहली फाइल जावा फाइल. नाउ जावा फाइल विच इज कॉल्ड बैकएंड फाइल और हमारा लॉजिक और मेन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो हमारी जावा कोडिंग के अंदर होगी. ठीक है, नाउ XML फाइल. XML मीन्स एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज. सो XML का यूज यहाँ पे क्या है कि जो हम जितना भी फ्रंट एंड में डिजाइन करेंगे, ठीक है, तो वो सारी की सारी चीजें हमारी XML के अंदर होगी. और वाई वी आर यूजिंग XML बिकॉज इन एंड्रॉयड वी यूज XML फॉर डिजाइनिंग अवर लेआउट बिकॉज द XML इज लाइट वेट लैंग्वेज. सो इट डज नॉट मेक अवर लेआउट वेरी हैवी. सो यू कैन सिंपली लोड अवर UI एज सिंपली एज पॉसिबल. So this is all about the XML file. And now let's move on to the manifest file. In manifest file, it is called a permission file also. And we can declare permissions of like internet and using SMS feature. And it is responsible to protect our application. And it includes all the classes which are declared in our project and which with and all the XML file. Of our project. It is the required XML file for the all Android application and which is located into our root directory. So manifest file has also an extension called XML and XML file has similar extension after the file name called XML. Now let us understand कि Android activity lifecycle. हमने Java पढ़ा, ठीक है, हमने .NET पढ़ा, तो हर एक लैंग्वेज के अंदर एक एक लाइफ साइकिल होती थी कि जावा के अंदर वो JSP वाली, ठीक है. नाउ एंड्रॉइड के अंदर भी एक लाइफ साइकिल है जो हमें फॉलो करनी पड़ती है और जिसका हमें ध्यान रखना पड़ता है. सो इससे फायदा क्या है? नाउ बाय द हेल्प ऑफ एक्टिविटी यू कैन प्लेस ऑल योर UI कंपोनेंट और विजेट इन अ सिंगल स्क्रीन. UI कंपोनेंट मींस लाइक आप इमेज रख सकते हो, आप टेक्स्ट रख सकते हो, आप कोई पासवर्ड या फिर अपना नाम लिख सको, ऐसा एडिट टेक्स्ट लिख सकते हो, वहां पे टेक्स्ट बॉक्स लिख सकते हो दूसरी लैंग्वेज में बोले तो. ठीक है, नाउ इन ईच एक्टिविटी गोज थ्रू अ वेरियस स्टेज ऑफ और अ लाइफ साइकिल वी कैन से एंड इट इज मैनेज बाय द एक्टिविटी स्टैक. सो एंड व्हाट आर दैट मेथड्स? सो लेट अस अंडरस्टैंड फ्रॉम वन वीडियो.
So this is the animation of that Android activity lifecycle. Now let us understand deeply what are they. So there are total 7 methods in Android activity lifecycle. Now you might be wondering what is onCreate, what is onStart method, and what is resume, and likewise. Okay, so hum step by step har ek method discuss karte. So onCreate method kab call hoti hai? Jab aap application, first of all, आप मोबाइल के अंदर एप्लीकेशन को आप टैप करते हो और जो एप्लीकेशन इनिशिएट होती है आपके यूआई पे, आपके स्क्रीन के ऊपर, तब बैकएंड के अंदर ऑन क्रिएट मेथड सबसे पहले रन होती है. नाउ उसके बाद ऑन स्टार्ट मेथड आती है. ऑन स्टार्ट मेथड के अंदर इट इज कॉल्ड व्हेन एक्टिविटी इज बिकमिंग विजिबल टू द यूजर. नाउ उसके बाद होती है ऑन रिज्यूमे मेथड. सो जब एप्लीकेशन यूजर के साथ इंटरेक्ट करना चालू होती है, ठीक है, तो अब ऑन रिज्यूमे मेथड बैकएंड में रन होती है. सो हमारी मेन स्क्रीन पे आने से पहले बैकएंड के अंदर 3 मेथड रन हो चुकी होती है, विच इज ऑन क्रिएट, ऑन स्टार्ट एंड ऑन रिज्यूमे मेथड. ऑन रिज्यूमे मेथड नाउ उसके बाद ऑन पॉज कब होती है? नाउ बैकएंड में ऑन पॉज तब होती है व्हेन एक्टिविटी इज नॉट विजिबल टू द यूजर. फॉर एग्जांपल यूजर ने फेसबुक ओपन किया, उसके बाद उसको अभी फेसबुक यूज नहीं करना, तो उसने क्या किया, होम बटन दबा दिया. तो जब जैसे भी वो पर्सन होम बटन दबाएगा तो उसके बैकएंड के अंदर ऑन पॉज ऑन स्टॉप मेथड कॉल होगी. सो ऑन पॉज तब कॉल होगी जब एक्टिविटी इज नॉट विजिबल टू द यूजर. नाउ ऑन स्टॉप मेथड विल कॉल्ड व्हेन एक्टिविटी इज नो लॉन्गर विजिबल टू द यूजर. एंड देन अब रिस्टार्ट और ऑन डिस्ट्रॉय मेथड कब पिक्चर में आती है? तो ऑन रिस्टार्ट मेथड तब होती है जब हम हमारी स्टॉप की हुई एक्टिविटी को हम इनिशिएट करते हैं अगेन. लेट्स से कि फॉर एग्जांपल मैंने व्हाट्सएप यूज करना, अभी हमें व्हाट्सएप एक्टिविटी मेरे बैकग्राउंड के अंदर है एंड अब मैं फेसबुक यूज कर रहा हूँ. नाउ मुझे व्हाट्सएप वापस यूज करना है, तो मैं हमारे रिसेंट पेज में जाके मैं व्हाट्सएप को फिर से इनिशिएट करूंगा, तो उसके अंदर ऑन रिस्टार्ट मेथड रन होगी और ऑन रिस्टार्ट के बाद ऑन स्टार्ट और ऑन रिज्यूमे मेथड रन हो जाएगी, तो हम फिर व्हाट्सएप एप्लीकेशन के साथ इंटरेक्ट करना चालू कर देंगे. ठीक है, तो वो सारी चीजें थी. अब ऑन डिस्ट्रॉय मेथड कब रन होती है? तो हम जब एप्लीकेशन डिस्ट्रॉय कर देंगे तब. फॉर एग्जांपल हम रिसेंट पेज में से उसको निकाल देंगे, तब हमारी ऑन डिस्ट्रॉय मेथड बैकएंड के अंदर रन होगी. नाउ हियर इज द अनदर डायग्राम टू अंडरस्टैंड द डिफरेंट स्टेजेस ऑफ लाइफ साइकिल इन एंड्रॉइड एप्लीकेशन. सबसे पहले ऑन क्रिएट मेथड होती है जब एप्लीकेशन हमारी एक्चुअली क्रिएटेड होती है. उसके बाद ऑन स्टार्ट मेथड होती है जब हमारी एप्लीकेशन विजिबल होती है यूजर को. नाउ उसके बाद जब यूजर इंटरेक्ट करता है तो ऑन रिज्यूम मेथड परफॉर्म होती है. एंड उसके बाद अगर वो एप्लीकेशन को रिसेंट पेज में डाल रहा है और होम बटन दबा रहा है लेट से, तो वो पॉज स्टेट में चल जाएगी, विच इज कॉल्ड पार्शियल विजिबल. अभी वो हिडन नहीं हुई, स्टॉप नहीं हुई और अभी वो डिस्ट्रॉय भी नहीं हुई, तो वी कैन कॉल्ड इज एज अ पार्शियल विजिबल. उसके बाद अगर वो रिसेंट पेज में से निकाल रहा है तो उसके बाद स्टॉप एंड डिस्ट्रॉय मेथड उसके बैकएंड के अंदर कोडिंग में वो चीज रन होगी. नाउ लेट अस अंडरस्टैंड द टर्म. ऐसी कौन कौन सी चीजें जो एंड्रॉइड के अंदर यूज होती है? तो सबसे पहले होती है एक्टिविटी. सो हमने कई बार सुना है एंड्रॉइड के अंदर, अगर आपने भी एंड्रॉइड के साथ वर्क किया है तो एक्टिविटी, फिर सर्विसेज, फ्रेगमेंट, ये सारी टर्म्स आपने सुनी होंगी. तो व्हाट इज एक्टिविटी? एक्टिविटी इज रिप्रेजेंट अ सिंगल स्क्रीन. फॉर एग्जाम्पल आप हेलो वर्ल्ड का कोई एप्लीकेशन बनाते हो या फिर कोई भी गेम बनाते हो, तो सबसे पहली जो स्क्रीन होती है एक इंडिविजुअल सिंगल स्क्रीन, उसको हम एक्टिविटी बोलेंगे. ठीक है, जस्ट लाइक अ विंडो और वी कैन से फ्रेम. नाउ सेकंड टर्म इज सर्विसेज. नाउ सर्विसेज एंड्रॉइड के अंदर इसका क्या मतलब है? सर्विसेज मतलब इट इज अ कंपोनेंट दैट रन्स इन अ बैकग्राउंड टू परफॉर्म अ लॉन्ग रनिंग ऑपरेशन विदाउट नीडिंग टू इंटरेक्ट विद द यूजर. तो ऐसी कोई सर्विसेज जिसको यूजर के साथ कुछ इंटरेक्ट नहीं करना है, ना ही यूआई के साथ कुछ इंटरेक्ट करना है, पर जो बैकएंड में रन होगी. ठीक है, अब बारी आती है ब्रॉडकास्ट रिसीवर की. तो ब्रॉडकास्ट रिसीवर का एक एग्जांपल मैं दे दूं आपको कि लेट से आपने कोई वाईफाई की एप्लीकेशन डेवलप की है और आप अपनी एप्लीकेशन से अंदर वाईफाई ऑन करते हो, तो आप देखोगे कि आपका जो सिस्टम फीचर है कि एंड्रॉइड का जो हार्डवेयर है वो उसको उसका वाईफाई भी ऑन कर रहा है. तो वो हार्डवेयर को कैसे पता चला कि मेरी एप्लीकेशन ने कुछ ट्रिगर किया? तो उसके अंदर ब्रॉडकास्ट रिसीवर करके एक सर्विस आती है. तो ब्रॉडकास्ट रिसीवर का यूज होता है टू सिंपली रिस्पॉन्ड टू अ ब्रॉडकास्ट मैसेज फ्रॉम अदर एप्लीकेशन
or as well as the system itself, our mobile. Now, what is fragment? So it is a piece of an activity which enable more modular activity design. अगर फ्रेगमेंट के बारे में मैं आपको और बताऊं तो टिपिकली इट इज अ पार्ट ऑफ यूजर इंटरफेस, जो यूआई का ही एक पार्ट है, पर उसको हम एक्टिविटी नहीं बोलेंगे. इट इज अ डिफरेंट फ्रॉम द एक्टिविटी. नाउ फ्रेगमेंट मस्ट बी एम्बेडेड इन एक्टिविटीज एंड दे कैन नॉट बी रन इंडिपेंडेंटली ऑफ द एक्टिविटीज. वो फ्रेगमेंट को चलाने के लिए हमें एक्टिविटी की हेल्प तो लेनी ही पड़ती है. नाउ इंटेंट क्या होता है? तो इंटेंट इट इज अ क्लास, इनबिल्ट क्लास विच कैन बी यूज टू मूव फ्रॉम वन एक्टिविटी टू अनदर. और वी कैन से मेरी एप्लीकेशन मैंने ऐसे डेवलप किए, मेरे एक बटन दबाते ही कोई कॉल हो जाना चाहिए या फिर कोई SMS सामने वाले पर्सन को सेंड हो जाना चाहिए. तो हम उस टाइम पे इंटेंट के जो टाइप होते हैं इम्प्लिसिट एक्सप्लिसिट, वो हमारे अकॉर्डिंग टू यूज हम उसे यूज करेंगे. सो दिस इज कॉल्ड द इंटेंट. इट इज मोस्टली यूज टू स्टार्ट एक्टिविटी एंड ऑल्सो टू सेंड ब्रॉडकास्ट रिसीवर, start services and send messages between two activities and two different applications. Now, there are some layouts in Android. So basically, there are these types of layout. First of all is a linear layout. So linear layout is a view group that aligns all children in a single direction, vertically or horizontally. So iska kya matlab hai? Iska matlab ye ki, for example, main koi text le raha hu, let's say ke hello, aur uske baad mujhe mera naam likhna hai. तो हेलो के बाद अगर मैंने ओरिएंटेशन वर्टिकली दिया है तो वो हेलो के बाद जो भी नेक्स्ट इमीडिएट टेक्स्ट होगा वो उसके नीचे आएगा. हॉरिजॉन्टली मतलब अभी आपको तो पता चल गया कि हॉरिजॉन्टली मतलब उसके साइड में आएगा, राइट साइड, ठीक है. तो लिनियर लेआउट ऐसे तरीके से वर्क करता है, उसका ओरिएंटेशन आइदर वर्टिकली होगा या फिर हॉरिजॉन्टली होगा. तो हर एक कंपोनेंट, हर एक एंड्रॉइड स्टूडियो की जो XML फाइल रहती है हमारी, उसके अंदर हम लेआउट डिफाइन करेंगे रूट लेआउट के अंदर, जो वो आइदर लिनियर लेआउट हो सकता है, ठीक है. नाउ लेट्स मूव ऑन टू द सेकंड लेआउट व्हिच इज कॉल्ड रिलेटिव लेआउट. तो रिलेटिव लेआउट इज अ व्यू ग्रुप दैट डिस्प्ले अ चाइल्ड व्यू इन अ रिलेटिव पोजीशन. सो लाइक व्हाट इज मीन बाय दिस? तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि फॉर एग्जांपल मैंने कोई एक इमेज ली है पर्टिकुलर, ठीक है, वो मैंने सेंटर में सेट कर दी. अब उसके ऊपर मुझे कुछ रखना है, लेट्स से प्लस बटन फॉर टू एड समथिंग और टू माइनस समथिंग. तो वो एक UI एलिमेंट के अंदर मुझे दूसरा UI एलिमेंट उसके ऊपर वाली लेआउट के अंदर रखना है. तो उस टाइम पे उसके रिलेटिव कुछ चीज हुई, ठीक है, तो वो मैं उसको रिलेटिव लेआउट के अंदर उसको पोजीशन करूंगा, उसका कोड ऐसे करूंगा वो रिलेटिव लेआउट के अंदर दोनों कंपोनेंट आ जाएंगे. नाउ द थर्ड लेआउट इज टेबल लेआउट. सो टेबल लेआउट इज अ व्यू दैट ग्रुप्स व्यू इनटू अ रो एंड कॉलम. सो टेबल लेआउट के अंदर हमारा सारे कंपोनेंट ऐसे रो वाइज होंगे या तो फिर कॉलम वाइज होंगे, ठीक है. नाउ एब्सोल्यूट लेआउट क्या होती है? सो एब्सोल्यूट लेआउट इनेबल्स यू टू स्पेसिफाई द एग्जैक्ट लोकेशन ऑफ इट्स चिल्ड्रन. सो यूआई का जितना भी एग्जैक्ट लोकेशन, वो जितनी भी जगह ऑक्यूपाई करेगा, तो उसकी एग्जैक्ट लोकेशन या तो हम SP या फिर DP के अंदर डेंसिटी पिक्सल के अंदर हम उसे असाइन करेंगे, तो वो उतनी ही स्पेस ऑक्यूपाई करेगा. नाउ लिस्ट व्यू. So list view is a view group that display a list of scrollable item. So ऐसे कई सारे ऐसे list अंदर use होते हैं. एक तो list view आ गया, फिर recycle view भी होता है. So recycle view और list view में भी थोड़ा difference है. List view पूरा का पूरा जगह occupy करता है. Recycle view जितना visible होता है उतना जगह occupy करता है, उतना space occupy करता है. Now let us talk about the grid view. So grid view क्या होता है? तो वो एक two dimensional views है जो display करेगा और उसके अंदर स्क्रोलेबल ग्रिड आती है, ठीक है. नाउ लेट अस मूव ऑन टू द नेक्स्ट टॉपिक कॉल्ड API. सो व्हाट डू यू मीन बाय API? तो API का सबसे पहले फुल फॉर्म एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस. अ सेट ऑफ प्रोग्रामिंग इंस्ट्रक्शन एंड अ स्टैंडर्ड फॉर एक्सेसिंग अ वेब टूल और अ डेटाबेस. API के थ्रू से हम कोई भी डेटा एक्सेस कर सकते हैं हमारी एप्लीकेशन के अंदर. नाउ the API is usually packaged in the SDK. SDK means Software Development Kit. So a set of programming instruction and a standard for accessing a web tool or a database. ठीक है, तो in short मैं एक line में बोलूँ तो this allow developer to access the platform or application of another party or from another platform. Now let us understand how to create a new Android project. अगर आपको Android project बनाना है तो आप कैसे करोगे? तो ये एक इसका यूजर इंटरफेस आ गया.
तो उसके अंदर सबसे पहले आपको स्टार्ट अ न्यू एंड्रॉइड स्टूडियो प्रोजेक्ट क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे बहुत सारे लेआउट बाय डिफॉल्ट एंड्रॉइड ने हमें दी हुई है, लाइक बेसिक एक्टिविटी, उसके अंदर आप देख सकते हो जो सेकंड चीज है, उसके अंदर हमारा फैब बटन आएगा, उसके अंदर ऊपर बैक बटन आएगा, एम्प्टी एक्टिविटी, इंटी एक्टिविटी कुछ भी आएगा नहीं, ना ही फैब बटन आएगा, सिर्फ हमारा तीन फाइल जनरेट होगा, मैनिफेस्ट, एक्सएमएल फाइल और हमारी जावा फाइल, ठीक है। उसके बाद है बॉटम नेविगेशन एक्टिविटी, तो उसके अंदर हमारा रिसेंट पेज, होम पेज और बैक बटन डिफॉल्ट आ जाएगा, और ऊपर एक मेन्यू बार जो आपको थ्री डॉट दिख रहे हैं वो भी आ जाएंगे, ठीक है। तो ऐसे कई सारी बाय डिफॉल्ट टेम्पलेट्स एंड्रॉइड स्टूडियो हमें प्रोवाइड करता है। ये पहला जो सेक्शन हुआ वो फोन और टैबलेट के लिए हुआ, फिर वीआर ओएस जो मतलब लाइक वॉचिस, वॉच होती है, फिर टीवी, एंड्रॉइड ऑटो और एंड्रॉइड थिंग्स, ये सारी की सारी फीचर जो है एंड्रॉइड स्टूडियो डिफॉल्ट हमें प्रोवाइड करता है। तो फॉर एग्जाम्पल फॉर नाउ हम एम्प्टी एक्टिविटी सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या कौन कौन सी चीज़ें लिखनी है, तो लेट्स से मैंने यहाँ पे लिखा है एप्लीकेशन का नाम, फिर एप्लीकेशन का लोकेशन आपको सिलेक्ट करना है, और उसका मिनिमम एपीआई लेवल मींस एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस वो आपको सिलेक्ट करना रहेगा। नाउ यहाँ पे आपको अभी के लिए दो ऑप्शन प्रोवाइड किए जाते हैं लैंग्वेज के अंदर, आइदर यू कैन सिलेक्ट जावा और आइदर यू कैन गो फॉर कोटलिन एज वेल, ठीक है। नाउ यहाँ पे सेकेंड चीज वो इम्पोर्टेंट है कि पैकेज नेम क्या होता है। पैकेज नेम इज यूनिकली आइडेंटिफाइड टू आइडेंटिफाई अवर प्रोजेक्ट एंड ऑब्वियसली फॉर अवर प्रोजेक्ट ऑल्सो एंड फ्लॉर टू अपलोड वेन एवर वी आर गोइंग टू अपलोड दिस एप्लीकेशन ऑन अवर प्ले स्टोर अकाउंट। सो कॉन्फ्लिक्ट नहीं आएगा, इसीलिए हमें पैकेज नेम यूनिकली डिफाइन करना रहेगा, ठीक है। नाउ हमने एक चीज देखी कि एपीआई लेवल क्या होता है, तो मैंने बोला था कि विच इज अलाउ डेवलपर टू एक्सेस द प्लेटफॉर्म और एप्लीकेशन ऑफ अनदर पार्टी और अनदर प्लेटफॉर्म। सो दिस आर द एपीआई लेवल, यू कैन सी आपने नाम सुने होंगे कि लाइक कपकेक, डोनट, इक्लेयर्स, फ्रोयो, जिंजर ब्रेड, हनीकॉम, आइसक्रीम सैंडविच, फिर जलेबीन, नोगट, ओरियो, पाई एक्सेट्रा। सो अभी लाइक एंड्रॉयड 10 और 11 अभी आ भी चुके हैं, ठीक है, एंड्रॉयड 11 इज अपकमिंग। तो दीज आर द एप्लीकेशन लेवल, तो हम नाम याद रखते हैं ऐसे फ्रोयो, जिंजर ब्रेड, हनीकॉम, पर एंड्रॉयड स्टूडियो के अंदर हमें डिफाइन जो करना होता है वो एपीआई लेवल से करना होता है। फॉर एग्जाम्पल लेट्स से मैं कोई ऐसी एप्लीकेशन बना रहा हूँ जो किटकैट के ऊपर के वर्जन में सारी की सारी सपोर्ट करे, तो मैं मेरा मिनिमम एपीआई लेवल जो यहाँ पे था वो मैं 19 या फिर 20 रखूंगा, ठीक है। तो उसके बाद जितने भी अपग्रेडेड वर्जन आए के लॉलीपॉप, मार्शमेलो, नॉगट, ओरियो, पाई, वो सभी एप्लीकेशन में वो चीज सपोर्ट करेगी। नाउ उसके बाद हमें एप्लीकेशन का नाम तो हमने लिख दिया, फिर प्रोजेक्ट का सिलेक्ट भी कर दिया, उसके बाद हमें सिर्फ फिनिश पे क्लिक करना है और हमारा प्रोजेक्ट क्रिएट हो जाएगा। सो दिस इज द सिंपल प्रोसीजर टू क्रिएट एनी न्यू एंड्रॉइड प्रोजेक्ट। नाउ लेट अस मूव ऑन टू द UI and UX element, or I would say the feature of Android Studio. UI means user interface. We know that now. Now UX means user experience. हमारी application कैसे perform करेंगे after we code it, सीखे, तो वो हमारा UX रहेगा. So these are the some software you might be already know this. पहला है Photoshop, then Adobe XD. एंड थर्ड वन इज एडोब इलस्ट्रेटर। तो हम इसमें हमारी PSD या फिर XML फाइल हम डिजाइन कर सकते हैं इन द फॉर्म ऑफ फोटो। नाउ दीज आर द पिक्सल बेस्ड सॉफ्टवेयर, फोटोशॉप इज अ पिक्सल बेस्ड सॉफ्टवेयर। पिक्सल बेस्ड मीन्स पिक्सल ग्राफिक यूज ग्रिड ऑफ स्मॉल स्क्वायर पिक्चर एलिमेंट फॉर डिस्प्लेइंग द ग्राफिक। और इसमें कैसे कैसे चीजें यूज होती है, तो लेट्स से कि माइक्रोसॉफ्ट पेंट है, मैक पेंट है, ऐसे ऐसे टूल टू क्रिएट और वेक्टर। सो इट इज मैथमेटिकल कमांड टू डेवलप सच इमेजेस एंड सच लेआउट्स रादर देन क्लिक एंड स्ट्रोक एज यूज इन ड्रॉइंग सॉफ्टवेयर। सो वेक्टर एंड पिक्सल बेस आर टू डिफरेंट थिंग। नाउ एग्जाम्पल ऑफ सम प्रोजेक्ट एंड द डेमो ऐप, तो चलिए कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स और डेमो एप्लीकेशन देखते हैं। तो हियर इज द फर्स्ट वन इज कॉल्ड सेंसर ऐप। तो इसमें ये एक स्टूडेंट की एप्लीकेशन है, उन्होंने ये किया था कि
मोबाइल के जितने भी सेंसर होते हैं, आपको यहाँ पे लिस्ट दिख रही होगी कि एक्सेलरोमीटर है, मैग्नेटोमीटर है, ग्रेविटी सेंसर है, प्रॉक्सिमिटी सेंसर है, देन फिंगरप्रिंट, लाइट सेंसर, कंपास सेंसर, वो सारे के सारे एक्सेस किए थ्रू द जावा कोडिंग इन एंड्रॉयड स्टूडियो, और उनके रेटिंग, उनके जितने भी रेटिंग आ रहे, रिव्यूज आ रहे, वो सारे डिस्प्ले करवाए. सो दिस वॉज द फर्स्ट एप्लीकेशन ऑफ सेंसर ऐप. दूसरी एप्लीकेशन है कि लाइक स्टूडेंट डेटाबेस एप्लीकेशन है, जिसके अंदर स्टूडेंट का डेटाबेस, उसके मार्क्स कितने हैं, उसका नाम, एनरोलमेंट नंबर, ईमेल, पिन नंबर, वो सारी चीज़ें यहाँ पे स्टोर रहती है, उसका प्रोफाइल ओवरऑल आई वुड से. नाउ हियर इज द स्पीच रिकॉग्निशन एप्लीकेशन मेड बाय माय स्टूडेंट एंड लेट्स सी अ स्मॉल वीडियो. सो इसमें ये चीज थी कि आप जो भी बोलोगे, जो भी कमांड दोगे कि लेट से मैंने बोला कि ओपन फेसबुक, तो फेसबुक ओपन हो जाएगा. तो ये किस चीज की वजह से हुआ, तो लेट मी गिव यू सम हिंट कि ये जब हमने पहले लर्न किया कि हमने इंटेंट पढ़ा, तो इंटेंट की वजह से ये चीज हुई. ठीक है, तो इंटेंट ने क्या किया कि उस चीज को ट्रिगर किया कि मुझे क्या खोलना है, कौन सी URL लोड करवानी है मेरी एप्लीकेशन के अंदर. दूसरा कंपोनेंट यहाँ पे कौन सा यूज किया गया था, दूसरा था एक वेब व्यू, जिसमें हमने एक ब्राउजर क्रिएट किया, उसके अंदर हमने एक URL लोड करवा दी कि लेट से मैं जब बोलता हूँ ओपन फेसबुक या जब मैं बोलता हूँ ओपन यूट्यूब, तो वो चीज यहाँ पे ओपन हो जाती है. सो दिस वॉज द लॉजिक बिहाइंड दिस एप्लीकेशन. एंड हियर इज द अनदर एप्लीकेशन, ए फिंगरप्रिंट बी माई एप्लीकेशन, उसका अभी आगे वीडियो आएगा. फिर टिकटॉक पे गेम, एक सिंपल गेम है. फिर कॉलेज की एप्लीकेशन जो हमने डेवलप की थी, वीर कैंपस एप्लीकेशन. सो ये सारी चीज़ें आप, ये प्ले स्टोर पर भी अवेलेबल है, तो आप जाके विजिट कर सकते हो वीर एप्लीकेशन. नाउ अनदर एग्जांपल इज टू फाइंड अ प्लेस. जब मैं यहाँ पे स्कूल पे, लेट्स सी अ वीडियो. सो यहाँ पे कौन सी चीज हुई, मैंने जब किया कि लाइक पुलिस स्टेशन, तो पुलिस स्टेशन जितने भी आजू बाजू थे नियर मी, वो सारी चीजें डिटेक्ट हो गई और यहाँ पे एक मैप खुल गया. सो लाइक इमरजेंसी में ये चीज काम आ सकती है. दूसरी चीज की मैंने गूगल पे क्लिक किया, गूगल ओपन हो गया. हॉस्पिटल का ऑप्शन था, तो हॉस्पिटल पे क्लिक किया, तो हॉस्पिटल जितने भी नियर बाय लोकेटेड है, उसका मुझे वो एक चीज एक ही क्लिक पे मुझे मिल गया, एंड एज वेल एज फॉर स्कूल ऑल्सो. नाउ let's move on to the next slide. So this is the Be My Eye application. So this was the small project. उसमें सबसे पहले क्या था कि फिंगरप्रिंट मोबाइल का जो होता है वो डिटेक्ट करेगा, अगर फिंगरप्रिंट एक्सेसिबल है देन हमें प्रोसीड करेगा आगे. उसके बाद हमें एक QR कोड का एक लेआउट ओपन हो जाएगा, जिसमें हम आइदर QR कोड और बार कोड स्कैन कर सकते हैं. उसके बाद जितना भी डेटा फैच होगा फ्रॉम आइदर QR कोड और बार कोड, वो उसको दूसरे पेज पे जाके सेट कर देगा और उसको ऑटोमेटिकली वो बोलने लगेगा. सो नाउ लेट्स सी.
देखिए आपने कि लाइक अगर लिंक भी डिटेक्ट होती है, लेट्स अगेन सी द, अगर लिंक भी डिटेक्ट होती है तो वो लिंक को विजिट करेगा. So this was the logic. Now here is the game which is developed obviously in Android Studio. So उसके अंदर एक ऐसी गेम बनाई हुई थी. तो आप देखो कि इसमें कौन कौन सी चीजें हो रही है. सो ये एक गेम थी जो एंड्रॉइड स्टूडियो के अंदर बनाई हुई थी. एंड हियर इज अनदर एग्जांपल ऑफ होम ऑटोमेशन. सो यहाँ पे एंड्रॉइड स्टूडियो का भी यूज हुआ है एज वेल एज हार्डवेयर का भी यूज हुआ है. तो बेसिकली इसका मैं पहले एक्सप्लेनेशन देता हूँ आपको कि इसमें क्या क्या चीज़ें होती है. सो फ्रॉम एंड्रॉयड पॉइंट ऑफ व्यू, एंड्रॉयड के अंदर हमने एक ऐसी एप्लीकेशन डेवलप की है जिसके अंदर आप देख सकते हो कि चार बटन है जो चार अलग अलग रिले को ट्रिगर करते हैं. और इन सिंपली टर्म्स आई वुड से कि ऐसी चार चीज़ें कोई भी घर की जिसके अंदर हमने ऑटोमेशन किया हुआ है, वो चारों की चारों चीज़ों को हम वन बाय वन ऑन या फिर ऑफ कर सकते हैं. तो और फ्रॉम हार्डवेयर पॉइंट ऑफ व्यू, हार्डवेयर के अंदर कौन कौन सी चीज़ें यूज़ की हुई है. तो हार्डवेयर के अंदर हमने यहाँ पे रिले यूज़ की है, एक पावर सप्लाई 5 वोल्ट का जो रिले को चलाने के लिए यूज़ होता है, और ऑब्वियसली 230 वोल्ट हमने यूज़ किए है. एंड देन एक वाईफाई मॉड्यूल जिसका नाम है ESP32 जो हमने यहाँ पे यूज़ किया हुआ है. उससे क्या होता है कि हमारी एप्लीकेशन जो है वो इंटरनेट से कनेक्टेड है, मींस हमारे वाईफाई से कनेक्टेड है जो इंटरनेट इनेबल है. ठीक है, सिर्फ हॉटस्पॉट अकेला नहीं है, इंटरनेट इनेबल वाईफाई है. तो ये मोबाइल अगर मेरे दूसरी कोई भी जगह पे है जहाँ पे इंटरनेट एक्सेसिबल है, और दूसरे पॉइंट कि ये हार्डवेयर जहाँ पे अवेलेबल है जहाँ पे इंटरनेट है, तो वो दोनों चीज़ें कम्युनिकेट कर सकती है. और इसके अंदर मैंने एक फायरबेस का डेटाबेस यूज़ किया हुआ है. सो इसकी प्रोसीजर यह है कि जब मैं लेट्स से कि वन बटन पे क्लिक करूँगा, तब यहाँ से फायरबेस डेटाबेस के अंदर एक कमांड जाएगा. वो कमांड हार्डवेयर रिसीव करेगा और हार्डवेयर उसको कुछ कुछ टाइम पे चेक करता रहेगा कि मुझे कोई ट्रिगर मिला या फिर नहीं मिला. और जब उसको कुछ ट्रिगर मिलेगा, वाईफाई मॉड्यूल को ट्रिगर मिलेगा, वाईफाई मॉड्यूल अपनी एक आउटपुट पिन से रिले को ट्रिगर करेगा. और रिले क्या करेगा, रिले 230 वोल्ट्स को ये बल्ब के अंदर ट्रांसफर कर देगा. तो वहाँ से हमारा एक साइकिल कंप्लीट होता है कि लाइक मैं बटन दबाया, उसके बाद
फायरबेस के अंदर गया और फायरबेस के अंदर जाने के बाद हार्डवेयर ने रिसीव किया, स्पेसिफिकली ESP32 ने, ESP32 को पता चलेगा तो वो रिले को ट्रिगर करेगा और रिले को ट्रिगर करने के बाद हमारा बल्ब ऑन होगा। तो वो सारी चीज़ें एंड लेट्स से हम वीडियो देख लेते हैं। सो ये चीज थी, सो ये चीज थी। अभी मैं आपको दूसरा प्रोजेक्ट बताता हूं एंड गिव मी अ वन सेकेंड। Now, आपको मेरी स्क्रीन दिख रही है, मोबाइल स्क्रीन? हेलो मैम। यस सर। ओके ओके। सो हियर इज द डेमो प्रोजेक्ट ऑफ ब्लूटूथ। तो ब्लूटूथ हम इनेबल करेंगे और डिसेबल करेंगे और यहाँ पे आजू बाजू जितने भी एक्सेसिबल डिवाइस है जो रेंज में आएंगे, ठीक है, अप्रोक्सीमेटली ब्लूटूथ की रेंज 80-100 मीटर होती है, तो उसके अंदर जितने भी डिवाइसेस होंगे वो आप यहाँ पे बताएंगे हमें। तो ये था एक ब्लूटूथ का एग्जांपल। नाउ लेट्स सी अनदर एग्जांपल ऑफ एक सेकेंड। हियर इज द अनदर एग्जांपल। So these are the all the database of student. और यहाँ पे साइन अप फॉर्म भी है। So sign up successfully. Yeah. So this was the example and let us check another example of quiz application. ये सारे की सारी एप्लीकेशन एंड्रॉइड स्टूडियो के अंदर डेवलप की गई है, तो देखिए आप।
सो ये चीज थी एंड नाउ लेट्स बैक टू आवर प्रेजेंटेशन. ओके सो किसी को कोई क्वेश्चन है तो मुझे पूछ सकता है. एंड श्रेया मैम हमारी लाइक प्रेजेंटेशन यहाँ पे ख़त्म होती है, तो अगर किसी स्टूडेंट को कोई भी क्वेश्चन है तो वो पूछ सकता है. श्रेया मैम उसको कमेंट बॉक्स में शायद लिखेंगे, तो उसके लिए आपको भी पीयू वेबिनार बीच में जाना पड़ेगा. ओके Sir, I have opened PU webinar page in my Facebook, but I am not able to see any kind of doubts. So maybe student don't have any kind of doubt. So you can share your contact details. So if they are having any kind of doubts or some kind of guidance, they can contact you. Here is my contact detail. My Facebook page of is an Aspire to Inspire. Instagram ID Harpal Wagala 11. और मेरा दूसरा भी एक अकाउंट है द एग्जीक्यूटर क्लब करके, वहाँ पे मैं अभी 21 डेज का प्रोग्राम रन कर रहा हूँ. तो जिसको भी लाइक एनरोल करना है तो हमारी नेक्स्ट बैच कल से चालू हो रही है, तो आप एनरोल कर सकते हो. यू मस्ट विजिट, आई वुड सजेस्ट. मेरा गिटहब आईडी है, यहाँ पे आपको डेमो कोर्स और कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स एंड्रॉइड स्टूडियो के मिल जाएंगे. डेवलपर 3098 मेरा ये गिटहब आईडी है. मेरा कॉन्टैक्ट नंबर भी यहाँ पे है और ईमेल आईडी भी यहाँ पे है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो आप ले सकते हो. एंड आप स्क्रीनशॉट ले लो बस, ठीक है. तो ये चीजें थी. नाउ मैम थैंक यू सो मच फॉर दिस अपॉर्चुनिटी टू श्रेया मैम एंड पीयू वेबिनार. थैंक यू सो मच सर फॉर योर अल्टीमेट नॉलेज शेयरिंग. I hope this knowledge is useful for our students, and especially for our fourth and sixth semester students, because the sixth semester students are currently learning this subject Android, so it has emphasized the knowledge more, and the fourth semester students can get the basic knowledge about Android, because after 1 or 2 years they have to enter in the market, and this session is very useful that how to deal with the running application. Thank you so much, sir. Yeah. Thank you, ma'am. हेलो मैम. हाँ सर. ओके रिकॉर्डिंग बंद कर दे दो. हाँ मैं रिकॉर्डिंग बंद कर दी दूसरे. ओके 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 सो मे आई लीव द मीटिंग नाउ. सर एक मिनट हो. ओके जितेन सर मे बी अजू लाइव चालू छ आई थिंक फेसबुक पर. ओके सर सो वी कैन एंड दिस सेशन. ओके ऑलराइट. ओके सर थैंक यू सो मच. थैंक यू या सर.